No, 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 no. No, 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 no. एक सेकेंड दादा चलो फिट हो जाओ फिर फिनिश करके आता हूँ तो तुम शुरू वो क्वेश्चन बोल रहे हैं। गाने के बारे में बताइए, कैसा लगा आपको? गाना बहुत अच्छा लगा मुझे और बहुत वाइब्रेंट है, बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स आ रहे हैं गाने को देखकर और हम पहले से एक्साइटेड थे क्योंकि अभिषेक भैया का और वैष्णवी दी का फर्स्ट म्यूजिक एल्बम है ना, इनका डेब्यू है, तो वी आर वेरी एक्साइटेड एंड द सॉन्ग इज़ वेरी ब्यूटीफुल। मुझे भी एक्चुअली सॉन्ग बहुत अच्छा लगा, स्पेशली वो जो रोज़ वाला पार्ट था जहाँ से अभिषेक के ऊपर से रोज़ पर वो पार्ट मुझे एक्चुअली बहुत अच्छा लगा ऑनेस्टली। तो अभिषेक भैया के साथ तो मैं तो उनको भैया बोलती हूँ, उनको राखी भी बांधती हूँ, तो उनके साथ तो मेरा बहुत अच्छा बॉन्ड है, वो मेरे बड़े भाई हैं। और सिद्धार्थ मेरा बेस्ट फ्रेंड है और इसके साथ मैं क्या बॉन्डिंग शेयर करूँ, ये तो बावला है। ये बावली ये तो बावला है। सो या यही बॉन्डिंग है, भैया और बावला बीवी। अभिषेक, अभी हम जन्नत को पूछ रहे थे कि किस तरह की बॉन्डिंग शेयर करती है आप दोनों के साथ। आप बताइए क्योंकि आज जो है सेंटर ऑफ अट्रैक्शन आप है, क्या कहना चाहेंगे आप जन्नत की? आप मैं कितना भी सेंटर ऑफ अट्रैक्शन क्यों ना हो, जन्नत आती है, अयान आता है, सिद्धार्थ आते हैं, तो मेरे ख्याल से यही दोनों सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होते हैं सबके। और मुझे इस बात से बहुत खुशी होती है कि मेरे सारे छोटे भाई बहन इतनी अच्छी चीज़ें करते हैं, इतनी तरक्की करते हैं। सो इस बात से तो मैं हमेशा खुशी रहता हूँ। और जन्नत इज़ अ वेरी स्वीट गर्ल एंड शी इज़ वेरी इंटेलिजेंट गर्ल। और हम लोग तो पड़ोसी हैं, तो हम लोग तो हाँ हम तो पड़ोसी भी हैं, तो फिर भी तो ये वाला बॉन्ड बताओ था। फुल स्टॉप। मैं नहीं, हम लोग सब एक ही घर में रहते हैं। नहीं हम लोग एक ही घर में रहते हैं। जन्नत, आप बहुत अच्छा गाती है, तो क्या गाने की 2 लाइनें अगर आपकी आवाज़ में हो जाए? हाँ जाना है तो जा। अरे हंसती रहे अगर हाँ, हंसती मैं रहे पक्का गा देती, बट जैसा आपको पता है हर सिंगर का ऐसे मौकों पर गला खराब होता है। मेरा भी गला थोड़ा खराब है और मुझे गाना आता नहीं है, वरना मैं डेफिनेटली गाती। भैया आप हम करो ना, हम साथ देंगे आपका। मुझे एक्चुअली में कहीं लिरिक्स नहीं पता है, सिर्फ हंसती रहा
ज़्यादातर इतना ही याद है, तो मैं क्या कहूँगी, भैया गाएंगे और हम करेंगे। स्पॉटिफाई में मिला देना हाँ ताकि हम भी जगह में लिरिक्स भी पता चल रहा है। बहुत इजी गाना है कि जो तेरे दिल विच होंदी है कोई गल बात मैनू दस दी रे आकर, तू बस हंस दी रे आकर, तू बस हंस दी रे आकर, तू बस हंस दी रे आकर। सब हंसते रहिए। हंसते रहिए। इसके बाद कोई आपके प्रोजेक्ट्स है जो आप अपने फैंस के साथ शेयर करना चाहेंगे? कोई भी प्रोजेक्ट जो आ रहे हैं बड़े, वो मैं जल्दी शेयर करूँगी। बाकी फ़िलहाल मेरा भी गाना आ रहा है, फेब में आ रहा है। क्या बात है। सब आप तो वहाँ पर आएंगे, आप सबको मैं अभी इनविटेशन दे रही हूँ, प्लीज़ आना। क्योंकि मैंने सब लोग से पूछा है वैलेंटाइंस डे का प्लान क्या है, आप भी बताइए क्या प्लान्स है इस साल में? मेरे पता है हर साल प्लान्स क्या होते हैं, मैं अपने मम्मी डैडी को बाहर भेजती हूँ, घर डेकोरेट करती हूँ और उनके आने के बाद उनको सरप्राइज़ मिलता है और हम बहुत खुश हो जाते हैं। ये क्या मेरे बात है। मम्मी डैडी ना देख ले। हम भी उसी पार्टी में होंगे। तो हमेशा मेरा यही प्लान होता है, मैं और रयान बलून से पूरा घर सजाते हैं, हार्ट से केक वेक मंगवाते हैं, मम्मी डैडी आते हैं और उनको सरप्राइज़ मिलता है। इस बार देखते हैं, ये तो मैंने रिवील कर आइडिया दिया। अप्पी का होता है, आइडिया अप्पी का होता है, और लेकिन मेहनत सारा अयान काम की मैं होती है करता हूँ। साबा। थैंक यू। मशरूम का कॉल। एक विजुअल कर लेते हैं। हाँ मेरे बाल खराब हो गए। निधि